बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन एक के बाद बारिश का दूसरा बड़ा सिलसिला एक्टिव। मैदानी इलाकों में जारी धुंध का खात्मा कब होगा? ठंडी हवाएं, बर्फ़बारी और सर्दी की शदीद लहर के हवाले से बड़ी मौसमी अपडेट के साथ हाजिर हूँ। लवर्ज़ मौसम की हर खबर से लम्हा बाखबर रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर दीजिएगा। आपके तावन का बेहद शुक्रिया। नाज़रीन, महकमा मौसमियात और माहिरीन मौसमियात की ताज़ा तरीन आउटलुक के मुताबिक मुल्क पाकिस्तान के इंतहाई बलाई शुमाली इलाकों में मतला जुज़वी तौर पर अबरआलूद, बाज़ इलाकों में बूंदाबांदी का सिलसिला जारी। अगले 48 से 72 घंटों के दौरान बलाई वस्ती, खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, इस्लामाबाद और उससे मुल्हिका पोटवा रीजन के बेशतर इलाकों में भी मतला जुज़वी तौर पर अबरआलूद रहेगा। इक्का दुक्का मकामात पर बूंदाबांदी के इम्कान मौजूद रहेंगे, जबकि बुलंद पहाड़ों पर बर्फ़बारी का सिलसिला भी जारी रहेगा। जबकि नाजरीन, इसी दौरान वस्ती और जनूबी पंजाब के बाज़ इलाकों में अच्छी धूप, लेकिन कुछ इलाकों में मतला जुज़वी तौर पर अबरआलूद रह सकता है। बारिश के खातिर का इम्कान मौजूद नहीं, जिसमें खसूसन डेरा गाजी खान, मुल्तान, चोलिस्तान, खानेवाल, फोर्ट अब्बास के इलाके शामिल हैं। जबकि नाजरीन, इसी दौरान कराची समेत सूबा सिंध, गवादर, पसनी, उमाड़ा समेत जनूबी बलूचिस्तान के भी बेशतर इलाकों में मतला साफ मौसम, खुश्क और इंतहाई सर्द रहने के इम्कान। जबकि क्वेटा समेत शुमाल मशरक़ी बलूचिस्तान के बेशतर इलाकों में सर्दी की शदीद लहर, क्वेटा में चलने वाली सर्द हवाएँ कराची पर असरअंदाज होंगी। तो इस दौरान सूबा सिंध के बाज़ बलाई इलाकों में भी सर्दी की शदीद लहर का सामना हो सकता है। जबकि नाजरीन, अगले 2 से 3 रोज़ के बाद यानी 10 जनवरी के लगभग बारिशों का एक और सिलसिला एक्टिव होने जा रहा है, जिससे मुल्क के बेशतर बलाई, जबकि महदूद वस्ती और जनूबी मैदानी इलाकों में बारिशों के इम्कान मौजूद रहेंगे। हाजिर होंगे नई रिपोर्ट के साथ। इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।